राम राम भाइयों। देखो दम है ना टाटा जी के ट्रकों में। टाटा जी ने महान काम किए हैं भारत देश के लिए, और उनके जो ट्रक्स हैं ना बहुत दमदार हैं। ये पाइप देख रहे हो ना, ये थोड़े छोटे से पाइपों से ही वो अनलोड हो जाता है पूरा सामान। 50,000 टन सामान रखा हुआ है। देख रहे हो, बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता ट्रक के इंजन को, बिल्कुल भी। टायर्स में ना प्रेशर भी पता नहीं चलता बिल्कुल भी। 50,000 टन को ले जाते हैं टाटा जी के ट्रक्स। टाटा जी की ट्रक्स की टक्कर में कोई नहीं है। वो इंजन इतना अच्छा है ना, बहुत अच्छा है। धन्यवाद।